ये 7 लाइनें रोज सुबह खुद से कहना शुरू कर दो। पूरे दिन तुम्हारे अंदर एक अलग ही कॉन्फिडेंट होगा। इन लाइनों ने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। हो सकता है तुम्हारी भी बदल दे। आज के इस दिन का मैं अपने पूरे दिल से स्वागत करता हूं। आज का दिन मेरा दिन है और एक नया दिन है, अपने गोल्स की तरफ एक और कदम बढ़ाने के लिए। मुझे किसी चीज का कोई डर नहीं है, क्योंकि गॉड मेरे साथ है। हर वक्त और हर कदम पर आई एम द बेस्ट बोलो। दुनिया की कोई भी चीज, कोई भी ताकत मुझे हरा नहीं सकती। आई एम अनस्टॉपेबल। जो कुछ भी मैं सोच सकता हूं वो सब कुछ मैं पा सकता हूं। और अगर तुम्हारा सुबह उठने का मन ही ना करे तो बस खुद से ये लाइन कहना, उठ जा मेरी जान। जो मजा इस नए दिन को जीने में है वो सोने में नहीं है, क्योंकि कल क्या होगा ये किसी ने नहीं देखा। इसलिए उठ जा मेरी जान और अपने इस दिन को पूरे दिल से जी ले।